हे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ढिंचैक पूजा की। जी हाँ, सही सुना आपने। तो ढिंचैक पूजा कौन है, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, पूरा एंड तक देखिए। क्या पता आप किसी को इसके गाने सुनने से बचा सके। तो चलिए शुरू करते हैं। नाम ढिंचैक पूजा। काम लोगों के कान से खून निकालना। कैसे, आइए देखते हैं। ढिंचैक पूजा दिल्ली की रहने वाली है। बेचारे दिल्ली वाले भाग के कहाँ कहाँ जा रहे हैं इसकी वजह से। लेकिन ये तो जाहिर है कि इसने मोस्ट सिंगर्स म्यूजिशियंस को कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। अगर आप पॉप म्यूजिक सुनते हैं और बजते ही नाचने से नहीं रोक पाते हैं तो ये एक अच्छी बात है। पर क्या आपने कभी क्रंच पॉप सुना है? ये एक तरह का पॉप म्यूजिक होता है जो कि इतना घटिया होता है कि आप ज़्यादा देर तक सुन नहीं सकते। कहते हैं कि बचपन में जब ढिंचैक पूजा अपने घर में गाया करती थी तब उसकी मॉम उसकी आवाज़ की बहुत तारीफ करती थी। माँ के प्यार के आगे एक बेटी की बुरी आवाज़ भी अच्छी लगने लगी। लेकिन अंदर ही अंदर उन्हें यह डर भी रहता था कि उनकी बेटी पूजा ने गाने को सीरियसली ले लिया तब कयामत आ जाएगी। और यही हुआ। ठीक 29 जुलाई 2016 को वो दिन आया जब ढिंचैक पूजा ने अपना पहला गाना स्वैग वाली टोपी गाया। स्वैग वाली टोपी मेरी स्वैग वाली टोपी, सब करते हैं कॉपी मेरी स्वैग वाली टोपी। तो ये 2 लाइन थी। अरे यार, क्या बकचोदी है। इस वीडियो को फेमस यूट्यूबर कैरी मिनाटी ने रोस्ट करके जैसे ढिंचैक पूजा के गाने को जिंदगी दे दी हो। और इसी बात का फ़ायदा उठा के इस बकचोद लड़की ने दूसरा गाना दारू दारू लॉन्च किया। दारू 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 दारू, जो ना नाचे उसको मारो तो पार्टी में हम नाचेंगे डांस फ्लोर को तोड़कर, डांस फ्लोर पर तू भी आज अपनी बोतल फोड़ कर। अरे यार, कितना घटिया है मैं ये बता नहीं सकता। और ये गाना देखते ही देखते सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर ट्रोल्स, मेमेस और मजाक बनने लगा। लेकिन साथ ही साथ इस मजाक में मैडम का बैंक अकाउंट भी भरने लगा। और कोई अच्छा सिंगर गाना गाए तो इतना ट्रेंडिंग नहीं होगा जितना कि इस लड़की का ट्रेंड बढ़ गया है और ये सोशल मीडिया की ट्रेंडिंग न्यूज़ बन गई है। और हाल ही में आई न्यू सॉन्ग सेल्फी मैंने ले ली आज को इतना वायरल किया गया कि उनकी वीडियो पे आज 23 मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ है। सेल्फी मैंने ले ली आज, सेल्फी मैंने ले ली आज, सिर पे मेरे रहता था सेल्फी मैंने ले ली आज। क्या बकचोदी है। और मैडम की अपनी एक वेबसाइट भी है जिसका नाम www.dhinchakpuja.com, जहाँ अपनी दरिंदगी iTunes और गूगल प्ले के थ्रू सेल आउट करती है। बकचोद। जब ढिंचैक पूजा ने अपनी पहली वीडियो डाली तब उनकी सिर्फ 37 सब्सक्राइबर थे। लेकिन कैरी मिनाटी ने रोस्ट और उनकी हाल ही में आई नई वीडियो के बाद आज उसके 220,000 से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। और ढिंचैक पूजा के लेटेस्ट सॉन्ग रिलीज बापू दे दे थोड़ा कैश 24 जुलाई को रिलीज हुआ, यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया और उसकी व्यूज 2.2 मिलियन व्यूज से भी ज़्यादा है। 2 लाइन में आपको सुना देता हूँ। बापू दे दे थोड़ा कैश, बापू दे दे थोड़ा कैश, दे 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 थोड़ा कैश, कैश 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 ऐश लौड़ा मेरा। बापू दे दे थोड़ा कैश, बापू दे दे थोड़ा कैश। हे भगवान, इस लड़की से बचा ले। ढिंचैक पूजा की वीडियो में दिखाए सभी नमूने ढिंचैक पूजा के दोस्त हैं जिसने इस घिनौने काम को इसकी मदद करते हैं। तो दोस्तों, जाते जाते एक बात कहना चाहूँगा, अगर कभी आप गलती से ढिंचैक पूजा का गाना सुन ले तो उसे उसी टाइम उस गाने को बंद कर दें, क्योंकि क्रंच पॉप गाने सुनने से आपकी कान और वो दोनों फट जाएगी। तो गुड लक दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो शेयर करके दूसरे लोगों की जान बचा सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस नहीं, इससे अच्छी वीडियोस यानी मोटिवेशनल वीडियोस लेके आता रहता हूँ। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।